यार घर पे आया कि कुछ खा लूँगा, भूख लग रही है। यहाँ पे आया तो खाने को क्या मिला? ठेंगा। अब बताओ ठेंगा खाने का होता है? क्या करूँ? आया फ्रिज खोली, फ्रिज में मिली ये दवाई। ये दवाइयाँ खाऊं? क्या खाऊं भाई? आप लोग क्या खाते हो जब आपके घर पे कोई नहीं होता? कमेंट्स और लाइक करके ज़रूर बताना भाई। मेरे को तो दवाइयाँ मिली हैं, पैसे भी नहीं हैं, अब कहाँ से लाऊं? पानी पी के ही सोना पड़ेगा। आप लोग क्या करते हो मेरे भाई? आप भी बता देना यार कमेंट्स में। मुझे तो भाई आज ऐसे भूखा सोना पड़ेगा, घर वाले भी चले गए, खाना भी नहीं रखे गए। क्या बात है मेरे भाई, आप लोगों के साथ क्या होता है ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना यार।